ये वाला इजी था। ये टफ था। ढीला और ढीला, बस ठीक है ना। वेरी गुड। यही दर्द है ना? हाँ यही दर्द। बैठो एक बारी, बैठो, एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर। देखो मेरा हाथ टेलबोन पे टच कर रहा है ना। অনেকটা কম, তখন মারাত্মক ব্যথা লাগছিল। এটা এতটা কিন্তু যাচ্ছিল না। এমনি লাম্বারের যে প্রবলেমটা আসলে हाँ मैम, बॉडी लूज करो, हाथ नीचे करो, ये वाला हाथ ऐसे। एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर। बहुत बढ़िया, ऐसे करो। हाँ, थोड़ा सा पीछे आओ, एल्बोज क्लोज करो थोड़ी। हाँ, घुटने मोड़ो मैम, बेंड योर नीज। हाँ, बॉडी लूज रखना, ब्रीद इन, हाँ, ब्रीद आउट, बस। बिल्कुल लूज, बॉडी शुड बी लूज, रिलैक्स रिलैक्स, जस्ट रिलैक्स। ठीक हो? पानी चाहिए? आराम मिला? हाथ छोड़ना नहीं मैम। ठीक है, बॉडी लीन करो मेरे ऊपर पीछे की तरफ, छोड़ो बॉडी। Breathe in, breathe out. Ow. Again, ma'am. Breathe in, breathe out. Very good. छोड़ दें, नीचे जाइए यहाँ से, फिर से जाएं, छोड़ दें। फिर से लें सांस, छोड़ दीजिए, फिर से एक और, छोड़िए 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 छोड़िए, सांस लें, छोड़ेंगे, बस। लूज, ढीला छोड़ दीजिए, एक और बस। सांस लें, छोड़ दें, सांस अंदर, छोड़ें। वेरी गुड। ढीला, बिल्कुल ढीला, और ढीला, और ढीला, बस। उस तरफ जाइए, ये रहा हमारे पीछे, देखिए, और पीछे, और पीछे, और पीछे, और जाइए, और जाइए, और जाइए, बस। सांस लें, छोड़ें। ये दर्द है ना, ये वाला।
और खींचो। बाप रे, अरे बाप रे, अरे बाप रे। सांस बाहर। कौन नीचे लेके आओ, ढीला छोड़, बिल्कुल ढीला छोड़। हल्का छोड़ो, बिल्कुल पैर, सांस लो, बिल्कुल ढीला छोड़ो। नमस्ते मैम। यस, हल्का सांस लो, वापस एक बार सांस लो, ढीला छोड़ो। छोड़ो।